वेलकम बैक फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल indiaupdate.com। अभी जो शाम में है कि एसएससी ने अपना जूनियर इंजीनियर का रिजल्ट रिलीज कर दिया फ्रेंड्स। 2017 का जो पेपर 1 हुआ था टियर 1 उसका रिजल्ट रिलीज कर दिया गया है और पेपर 2 के लिए भी डेट लाइन भी दे दिया गया है। तो आगे बताएंगे कि डेट क्या है आपका पेपर 2 का, कोई चेंजेज हुआ है कि नहीं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखें। और मैं बता देता हूं कि जूनियर इंजीनियर जो पेपर लेता है सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल के लिए, क्वांटिटी सर्विंग और कॉन्ट्रैक्ट के लिए, जो एग्जामिनेशन आपके जो हुए थे वो 22/1/2018 से 29/1/2018 के बीच में लिए गए थे, ठीक है। और जो नंबर ऑफ शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स हैं फ्रेंड्स, तो सिविल में टोटल इतने हुए हैं। और अगर टोटल अगर बात करते हैं तो ये आपके 5,69,930 कैंडिडेट्स, ठीक है। और अगर बात करते हैं कट ऑफ का, तो बेस्ड ऑन द कट ऑफ जो हुआ है वो चूज किया गया है। और जो पेपर 2 के लिए वही कैंडिडेट्स बैठ गए जो इनके कट ऑफ के लिए एलिजिबल हैं। कट ऑफ जो इनकी क्रॉस किया है, देख रहे हैं कि इस पर कट ऑफ काफ़ी हाई गया है। सिविल इंजीनियर की अगर बात करते हैं तो कट ऑफ मार्क्स देखें, एससी के लिए 101.75 गया है, तो समझ लें कि कितना कट ऑफ होगा। फिर ओबीसी के लिए 110 गया है, कोई एक्सपेक्ट नहीं कर सकता था। और जो जनरल के लिए है वो 117 गया है। ये इसलिए हुआ है क्योंकि सीटें कम हो गई हैं, डे बाई डे सीटें कम होते जा रही हैं और कैंडिडेट बढ़ते जा रहे हैं। ये इसलिए पूरी प्रॉब्लम क्रिएट हो रहा है। और यहाँ पे देख लें टोटल कैंडिडेट्स कितने इसमें सिलेक्ट किए गए हैं, 660, और ओबीसी में 1035, और यहाँ पे 2342 आपके स्टार मार्क्स दिए हुए हैं। यहाँ पे स्टार मार्क्स का मतलब आपको समझा दिया गया है कि एससी के 130 होंगे, एसटी ओबीसी 980 ओबीसी कैटेगरी, ये सब आपको बताया गया है। तो आप रिजल्ट देख सकते हैं। हम जो अभी देंगे आपको वीडियो, उसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देंगे, वहाँ पे क्लिक करके अपने रिजल्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद डाउनलोड करने के बाद आप उसमें अपना सर्च कर सकते हैं रोल नंबर वाइज, या आपको जो होगा दिया होगा वहाँ पे, उसके थ्रू सर्च करके आप देख सकते हैं अपना रिजल्ट। वहीं पे इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की बात करते हैं तो देख रहे हैं कि कट ऑफ कितना गया है, 120 गया है एसटी का फ्रेंड्स। और ओबीसी की अगर बात करते हैं तो 133 यानी कि 133.25, और जो जनरल कैंडिडेट्स की बात करते हैं तो 136.25। तो काफ़ी हाई कट ऑफ गए हैं। तो समझ रहे हैं आप किस लिए गए हैं। और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट नोटिस दिया गया है फ्रेंड्स, आप रिजल्ट देख सकते हैं, जैसे कि वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं, और मैं आपको लिंक भी दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। यहाँ पे देखिए आपको एक डेट दिया गया है, ठीक है। डिस्क्रिप्टिव पेपर 2 ऑफ जूनियर इंजीनियर एग्जामिनेशन 2017 विल बी कंडक्टेड ऑन 29/4। बहुत ही कम टाइम बचा हुआ है, यानी कि 29 अप्रैल को, ठीक है, 29 अप्रैल को ये पेपर होने वाला है। कोई चेंजेज नहीं हुआ है जो पहले से दिया गया था। और इसके जो एडमिट कार्ड हैं आपको अवेलेबल कर दिए जाएंगे आपके रीजनल ऑफिशियल पे, ठीक है, जैसे जैसे आपके जिस सेंटर में पढ़ते हैं। और मार्क्स, एक और इन्फॉर्मेशन है कि मार्क्स जो है क्वालिफाइड और नॉन क्वालिफाइड कैंडिडेट्स के फाइनल आंसर की के साथ, ठीक है, वो आपके क्वेश्चन पेपर और स्टैंडर्ड फॉर्मेट में वो आपको तुरंत कमीशन के द्वारा उनके वेबसाइट पर अपलोड कर दिए जाएंगे, जो कि आप बाद में वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं या तो देख सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, जो क्वालिफाई किए हैं उनको हमारे तरफ से और इंडिया बोर्ड की टीम की तरफ से ऑल द बेस्ट। और जो क्वालिफाई नहीं हुए हैं वो लगे रहें, आज नहीं कल होगा ही होगा। बहुत सारा एग्जाम है अभी आने वाला, तो होप फॉर द बेस्ट। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू सो मच, थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।